हेलो गाइस, मोस्ट वेलकम ऑफ माई चैनल। आज मैं बना रही हूँ चोखे को फ्राई करने की तरीके बता रही हूँ। जिसके लिए मैंने चोखे को फ्राई करने के लिए सूखी मिर्च ली है। अगर आप सूखी मिर्च लोगे तो थोड़ी फ्लेवर अच्छे आते हैं। उसके बाद मैंने प्याज को फाइन चॉप किया है और उसको मैंने अच्छे से ब्राउन होने तक पकाया है। फिर उसके बाद टमाटर को पकाया है। टमाटर सॉफ्ट होने के लिए मैंने नमक थोड़े से डाल दिए थे। फिर सॉफ्ट होने के बाद आप उसे अच्छे से मैश कर दोगे। फिर उसके बाद चोखे को डाल के आलू को फ्राई करो अच्छे से, फिर सर्व करो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।